तृतीया वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया को अक्षय तृतीया कहा जाता है। शास्त्रों के अनुसार दोस्तों भविष्य पुराण में ऐसा लिखा है कि सतयुग की शुरुआत और त्रेता युग की शुरुआत अक्षय तृतीया से ही मानी जाती है और भगवान परशुराम जी का अवतरण भी अक्षय तृतीया को माना जाता है। अक्षय तृतीया जिसका कभी क्षय नहीं होता। अगर हम इस तिथि को कोई भी दान पुण्य जप नियम व्रत इत्यादि करते हैं तो उसका कभी क्षय नहीं होता, इसीलिए इसको अक्षय तृतीया कहा जाता है। दोस्तों अक्षय तृतीया के दिन हम कोई भी शुभ कार्य कर सकते हैं, जैसे विवाह, मुंडन संस्कार, गृह प्रवेश, नींव का रखना इत्यादि कोई भी शुभ कार्य हम इस दिन कर सकते हैं। ये अपने आप में एक संपूर्ण मुहूर्त है। इस दिन हमें किसी भी मुहूर्त का कोई विचार करने की आवश्यकता नहीं होती। हम कोई भी पुण्य कार्य शुभ कार्य इस दिन कर सकते हैं। हर हर महादेव दोस्तों, जय श्री महाकाल।